हेलो अस्सलाम वालेकुम दोस्तों आज मैं आपको बताऊंगा HP लेज़रजेट P2055 2055 का USB पोर्ट कैसे चेंज करते हैं। और मेरे साथ बने भी सबसे पहले हमने ये जो पुराना है इसको हमने उतार लेना पोर्ट को। काविये की मदद से हम निकाल लेंगे। इसके 4 पॉइंट होते हैं, 4 4 पिनें होती हैं और 2 ग्राउंड होती हैं। ओके दोस्तों, अब हम इसको उतार लेंगे। हल्का सा इसको नीचे की तरफ दबाएंगे तो ये इजीली निकल जाएगा। ज़्यादा आपने दबाना नहीं है क्योंकि इसके पॉइंट जो है वो डैमेज नहीं हो रहे। बहुत ही प्यार से इसको आपने कर लेना है। थोड़ा सा इसको रीसोल्ड कर लेंगे क्योंकि जो ओल्ड जो सोल्डरिंग होता है वो थोड़ा सा स्टिक होता है, हार्ड होता है। थोड़ा सा आप इसको रीसोल्ड करेंगे तो बहुत ही इजी से निकल आएगा। ये देखें दोस्तों, इसकी 4 पिनें ये होती हैं और 2 ग्राउंड होती हैं। ये 2 जो ग्राउंड थी इसकी वो टूटने की वजह से इसके अंदर हम इसको अच्छी तरह सब होल्स को अच्छी तरह क्लीन कर लेंगे। शक्कर की मदद से ये होल जो है ना अच्छी तरह हम जो है ना इसको क्लीन करेंगे। सबसे पहले जो अंदर है इसके जो टूटी है टांग उसकी वो हम निकाल दें। ये देखें गाइस, दूसरे पॉइंट भी एक एक करके जो है ना हम उसके होल जो है ना सही कर लें।
एम्प्टी कर लेंगे। इसके होल जो है ना एक एक करके हम एम्प्टी करेंगे आगे की मदद से। तो दोस्तों चारों जो होल हैं वो एम्प्टी हो गए हैं। एक थोड़ा सा अभी नहीं हुआ, इसको भी कर लेते हैं। थोड़ी सी हम सोल्डरिंग वायर लगाएंगे इधर। ओके दोस्तों, अभी सारे पॉइंट अच्छी तरह से जो है ना एम्प्टी हो गए हैं। अब हम इसको क्लीन करेंगे क्लीनर से। ताकि कोई भी पॉइंट इसका जो है ना शॉर्ट ना हो जाए आपस में। दोनों साइडों से अच्छी तरह क्लीन कर लेंगे। क्लीन करने के बाद हमारे पास जो नया है USB पोर्ट उसको हम लगा देंगे। इसकी ग्राउंड की ये इसको हम थोड़ा सा सीधा कर लेंगे कि दोस्तों ये भी पॉइंट है वो केयरफुली से चारों सीधी होनी चाहिए। ये देखें दोस्तों, बहुत इजीली बैठ जाएगा ये चारों पॉइंट और ये दो ग्राउंड पे। अब हम इसको रीसोल्ड कर देंगे। चारों पॉइंटों को बस इस बात का ध्यान रखना है दोस्तों कि ये चारों पॉइंट आपस में सोल्डरिंग करते हुए टच ना हो जाए। अब देखें कितने अच्छे तरीके से ये जो है ना सोल्डरिंग हो गई है और पोर्ट भी अपनी जगह पे अच्छे तरीके से बैठ गई है। और ये बाद में इसको एक बार दोबारा अच्छे तरीके से क्लीन कर लें ताकि कोई भी पॉइंट आपस में शॉर्ट ना हो। मेरे चैनल को दोस्तों लाइक कर दें और सब्सक्राइब कर दें। ओके।